अमीन बेटा बाहर देखो कौन आया है। अमीन कौन आया है? ओ ये मेरे भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे? क्या हुआ है फ्रिज को? भाई ये ऊपर वाला फ्रिज खोल ले। क्या हुआ? भाई नीचे वाला दरवाजा खोले। क्या हुआ? भाई दोबारा ऊपर वाला दरवाजा खोले। क्या हुआ? अम्मी आप तो कह रही थी फ्रिज में काटा है।